हैमिल्टन नाम के एक साइंटिस्ट ने गलती से अपना हाथ इलेक्ट्रॉन बीम के सामने रख दिया, और संयोग तो इस बात का था कि उन्होंने अपना हाथ एक फोटोग्राफिक प्लेट के ऊपर रखा था। जब हैमिल्टन ने अपना हाथ फोटोग्राफिक प्लेट से हटाया तो वो मानो चौंक गए। नंबर 3, ट्रेसी स्पेंसर को माइक्रोवेव ओवन की खोज के लिए जाना जाता है, पर सच बात तो ये है कि ट्रेसी स्पेंसर एक नेवी रेडार विशेषज्ञ थे जो माइक्रोवेव का इस्तेमाल कम्युनिकेशन के लिए करना चाहते थे, लेकिन वेव के कारण ट्रेसी के जेब में मौजूद चॉकलेट पिघल गई और उसी के बाद उसका उपयोग किचन में होने लगा।